After a long, hectic day, it's time for some ASMR. Did you listen to the ASMR? Well, it's the most commonly asked question ever since I have started this page. बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि हम अपने जॉइंट्स बर्स्ट करते हैं, उससे जो आवाज़ आती है ये नॉर्मल है या कोई प्रॉब्लमेटिक चीज़ है. सो टुडे आई एम गोना आंसर दिस. इट्स कम्प्लीटली नॉर्मल. आपको अपनी नकल्स फोड़ने की आदत है, उंगलियां फोड़ने की आदत है, जॉइंट्स फोड़ने की आदत है. इट्स कम्प्लीटली नॉर्मल. हमारे जॉइंट्स के बीच में क्या होता है ना, एयर बबल्स होते हैं, गैस बबल्स होते हैं. तो जब भी हम अपने जॉइंट्स को एक्सटेंड करते हैं तो वो गैस बबल्स निकलते हैं, वो गैस बबल बर्स्ट आउट होते हैं और वो उसी का साउंड है. इट्स कम्प्लीटली नॉर्मल अंटिल जब तक कोई पेन एसोसिएट नहीं हो रहा है इस आवाज़ के साथ. दैट मीन्स कि अगर मैं अपने एल्बो एक्सटेंड कर रही हूँ और मुझे वो बर्स्टिंग साउंड के साथ पेन हो रहा है तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है. आपको अपने फिजिशियन को या क्लिनिशियन को कंसल्ट करना चाहिए जस्ट टू चेक कि कोई जॉइंट पैथोलॉजी तो नहीं है या कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है उसके लिए. बाकी अगर पेन नहीं है आपको तो ये कोई भी आर्थराइटिस का सिम्टम नहीं है. ज़्यादा जॉइंट फोड़ने से आर्थराइटिस आपको नहीं होगा, जॉइंट का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. इट्स कम्प्लीटली नॉर्मल अंटिल कि आपको कोई पेन नहीं हो रहा है इसके साथ. So yes, that's it for today. I hope you like this video. If you have any myth related to healthcare, physiotherapy, diet, any doubt related to fitness, you can simply DM me and I love to answer all those questions. Bye.